कि आप अपने पार्टनर की स्नोरिंग यानी खर्राटों की आवाज से परेशान हैं। वो तो आराम से सोते हैं लेकिन आप पूरी रात करवटें बदलते रहते हैं और इसी वजह से कभी कभी आप दोनों के बीच तनातनी भी हो जाती है। इस प्रॉब्लम का आसान सा हल जान लीजिए। हेलो फ्रेंड्स, फिट फिट में आज की क्विक टिप खर्राटों को लेकर। सोते समय सांस में रुकावट खर्राटे आने की मुख्य वजह है। जब भी किसी वजह से सांस की नली सिकुड़ जाती है, श्रिंक हो जाती है, तो ऑक्सीजन लेते समय आसपास के टिश्यू वाइब्रेट करते हैं और इसी वजह से खर्राटे की आवाज आती है। इसके कई कारण हो सकते हैं, मोटापा, नीचे वाले जबड़े का छोटा होना, टॉन्सिल्स वगैरह वगैरह। लेकिन अगर आप इसका समय पर इलाज नहीं करते तो स्लीप एप्निया नाम की हेल्थ प्रॉब्लम हो सकती है, जो कि हाई बीपी, स्ट्रोक, नींद की कमी जैसी समस्याओं का कारण बनती है। इस प्रॉब्लम को बड़ा होने से पहले ही रोक दीजिए इन टिप्स के साथ। सबसे पहली टिप है उज्जयी प्राणायाम। ये खर्राटों को रोकने के लिए काफी इफेक्टिव टेक्निक है। इसे सीखने के लिए सिर्फ ऐसा इमेजिन कीजिए कि आप स्ट्रॉ से सांस अंदर ले रहे हैं लेकिन आपका मुंह बंद रहेगा। आपको गले में यहाँ पर वाइब्रेशन महसूस होगी, लाइक दिस। जब आप सांस अंदर लें तो कोशिश करें कि वो आपके गले से लगती हुई अंदर जाए। उज्जयी प्राणायाम को बेहतर तरीके से सीखने के लिए आप दूसरे वीडियो को विजिट कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उस वीडियो का लिंक दे दूंगी। दूसरी है फेशियल एक्सरसाइजेस। इस तरीके से अपने दांतों को मिला लें। अब अपनी गर्दन का मूवमेंट करें। दूसरी एक्सरसाइज में अपनी गर्दन को ऊपर की ओर उठाकर मुंह को खोलेंगे और बंद करेंगे। इससे आपके डबल चिन की प्रॉब्लम तो दूर होगी ही, साथ ही साथ गले के आसपास जमा फैट भी कम हो जाएगा, जिससे खर्राटों को कम करने में मदद मिलेगी। और तीसरी टिप, अगर आपकी गर्दन छोटी है और इसकी वजह से आपको खर्राटों की समस्या होती है तो इसके लिए आप करवट लेके सोएं। अगर आप सीधे सोएंगे तो आपको सांस लेने में ज़्यादा रुकावट होगी, लेकिन करवट लेते समय ध्यान रखें कि आपकी स्पाइन यानी रीढ़ हमेशा सीधी रहे। आप चाहें तो सर के नीचे एक पतला सा तकिया भी लगा सकते हैं।